इंसान ने वक्त से पूछा, मैं हार क्यों जाता हूँ। वक्त ने कहा, धूप हो या छाँव हो, काली रात हो या बरसात हो, चाहे कितने भी बुरे हालात हो, मैं हर वक्त चलता रहता हूँ, इसलिए मैं जीत जाता हूँ। और तू भी मेरे साथ चल, कभी नहीं हारेगा, इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ। हमेशा ज़िंदगी के अंदर कार्य करते रहो और आगे बढ़ते रहो, तभी आप ज़िंदगी में सफल बन सकते हैं मेरे प्यारे भाई और बहना।